एक दिन एक बिल्ली और उसका प्यारा दोस्त डायनासोर मिलकर एक छोटा सा पपीते का पेड़ लगाते हैं। वे रोज उस पेड़ को पानी देते, धूप में बैठकर बातें करते और उसकी खूब देखभाल करते। दिन बीतते हैं, महीनों गुजरते हैं। पेड़ बड़ा हो जाता है, उसकी शाखाएं फैल जाती हैं और एक दिन उस पर लगते हैं ढेर सारे पके हुए पपीते। बिल्ली और डायनासोर खुशी से उछल पड़ते हैं। वे मिलकर पके पपीते खाते हैं और मस्ती करते हैं। लेकिन एक दिन अचानक आसमान काला हो जाता है। एक जोरदार तूफान आता है। तेज हवा में पेड़ झूमता है और अचानक जमीन पर गिर जाता है। बिल्ली और डायनासोर बहुत दुखी हो जाते हैं। फिर भी वे एक दूसरे को गले लगाकर कहते हैं, हम फिर से एक पेड़ लगाएंगे, क्योंकि दोस्ती और सपने कभी नहीं टूटते।